नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका दीपक ऑटो सेंटर के एक नए वीडियो में। दोस्तों ये हीरो की प्लेजर है, प्लेजर स्कूटी है और इसमें ना इस जगह की किक के पास से साउंड आ रहा है। जब भी हम सेल्फ मार कर गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं तो खर से साउंड आ रहा है, बहुत ज़्यादा ज़ोर से साउंड कर रहा है। तो ये क्या चीज़ का साउंड है ये हम आज चेक करेंगे और इसे ठीक करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसका साउंड चेक करते हैं स्टार्ट करके। साउंड देख रहे हैं इसका कितना ज़्यादा साउंड कर रहा है। मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ, देख रहे हैं कितना ज़्यादा साउंड कर रहा है। यहाँ पे जब सेल्फ हम घुमा रहे हैं ना तो हमें बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है, बहुत ज़्यादा से खर खर के लग रहा है कि कुछ टूट जाएगा, इस टाइप का कोई आवाज़ कर रहा है। तो चलिए हम इसको पहले खोल के देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ सेल्फ मार के। देख रहे हैं साउंड स्टार्ट होने के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब भी हम सेल्फ मार रहे हैं ना तो उस टाइम ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है। ठीक है, बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है। जब हम स्टार्ट कर देते तो कोई प्रॉब्लम नहीं, सिर्फ सेल्फ स्टार्ट करने में ही प्रॉब्लम करती है। तो ये प्रॉब्लम क्यों करती है, इस जगह पे एक बैंडिक्स लगा हुआ रहता है जो कि सेल्फ के थ्रू इंजन को घुमाता है। तो वो जो बैंडिक्स होता है ना, उसका जो ऊपर में जो कवर लगा हुआ रहता है, बहुत लोग उसे मंदिर भी बोलते हैं, कैप, वो कैप ग्रीस से सूख जाता है। जो ग्रीस लगा हुआ रहता है वो सूख जाता है, इस कारण ये साउंड करने लगती है। तो चलिए हम इसका पहले क्लच कवर को खोल के आपको दिखाते हैं कि क्या करेंगे। हम बस हल्का सा काम करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ऐसा नहीं है, कभी कभी बैंडेज भी ख़राब होता है तो इस तरह का साउंड आता है और फेस ड्राइव भी ख़राब होता है इस तरह का साउंड आता है। लेकिन मुझे कंफर्म यकीन है कि इसका ग्रीस जो है सूख गया, लुब्रिकेशन इसका सूख गया, इस कारण ये साउंड कर रहा है। तो चलिए हम सबसे पहले क्लच कवर को खोल लेते हैं और खोल के देखते हैं कि सही में ये प्रॉब्लम है या नहीं। तो चलिए सारे बोल्ट को हम खोल लेते हैं। एक बॉडी का स्क्रू खोलना होगा हमको और बाकी सारे टी बोल्ट को हम खोल लेंगे और खोल कर हम बैंडेज को बाहर निकालेंगे। यहाँ पे एक टी बोल्ट लगा हुआ रहता है बड़ा साइज का, इसे खोल लेंगे और खोलकर कवर को बाहर निकालेंगे। कभी कभी ऐसा होता है ना कि छोटा छोटा प्रॉब्लम से लगता है कि बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, तो हम छोटा छोटा प्रॉब्लम को क्यों ना हम उसे सॉल्व कर दें कि बड़ा प्रॉब्लम ना समझ में आए, है ना। तो चलिए हम इसमें ग्रीसिंग कर लेते हैं और बैंडेज को ग्रीस लगाकर फिटिंग कर लेते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा फिटिंग करने में और खोल के लगाने में। जो भी है आपका मिस्त्री मैकेनिक कॉस्ट, जो मैकेनिक आपका काम करेगा ना वो अपना कॉस्ट लेगा और कोई खर्च नहीं लगेगा इसमें, हल्का सा ग्रीस लगेगा। ऐसा बहुत सारे स्कूटियों में होता है, तो इसे इग्नोर ना करें, ये बहुत नुकसान कर सकता है। चलिए हम इसका एक बोल्ट रह गया, सारे टी बोल्ट खुल गए, इससे हम निकाल लेते हैं। ये हम निकाल ली। यहाँ पे देखिए बैंडिश लगा हुआ है, ये इसका कवर है, कैप है बैंडिश का, और इसी में ग्रीस सूख जाता है। ठीक है, और ये बैंडिश है, मैं बैंडिश को निकालता हूँ आपका। ये देखिए ये बैंडिश है, इसमें क्या होता है ना, इसमें ग्रीस इसका सूख जाता है। तो इसका बाहर और अंदर के दोनों साइड में हम ग्रीस डालेंगे, इसका दोनों पुली में हम ग्रीस डालेंगे। जिस जगह से ये रन करती है ना, जिस जगह से घूमती है, इस जगह से हम, कभी कभी ऐसा होता है ना कि इसका कैप का जो बूस होता है ना वो लूज हो जाता है, ये ख़राब हो जाता है, इस कारण भी आवाज़ करती है। तो इसका ये लूज और बूस ख़राब भी नहीं है, बूस लूज भी नहीं है और ख़राब भी नहीं है। तो हम इसको सिर्फ साफ़ करके ग्रीस डालेंगे। तो इसको हम अच्छी तरीके से साफ़ कर लेते हैं, डस्ट वगैरह से ये गंदा हो गया है, इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे और साफ़ करके इसमें ग्रीस लगा कर फिटिंग करेंगे। उसके बाद फिर चेक करेंगे, है ना। इसे हम कपड़े से अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं और बैंडेज को भी साफ़ कर लेते हैं और हल्का सा ही ग्रीस डालेंगे, ज़्यादा ग्रीस नहीं डालेंगे। मैं आपको दिखा रहा हूँ कितना ग्रीस डालेंगे, बस ये हल्का सा ग्रीस डालेंगे अंदर साइड में, है ना, हल्का सा अंदर साइड में और हल्का सा बाहर साइड में। हाँ, ये दोनों साइड में ग्रीस डाल दिए, ये लग गया। क्या होता है ना कि इस जगह पे लुब्रिकेशन सूख जाता है, तो ये बूस में घूमता है ना तो वो पूरा ज़ोर से आवाज़ करता है, ऐसा लगता है कि कुछ टूट जाएगा। तो यहाँ पे ग्रीस डाल दिए हम और इसे फिटिंग कर लेते हैं। ठीक है, बस ये टाइट नहीं रहता, बस ये डला हुआ रहता है, टीवीएस वगैरह में ये टाइट रहता है। बस ये इसे डाल दिए, इसका अंदर में जो हॉल है उसमें ये डाल देना है। डालकर इसका जो कवर है, ये कवर
इसे भी हम डाल देंगे, हल्का सा इसमें ग्रीस लगा देंगे और इसे भी हम डाल देंगे। देख रहे हैं यहाँ पर हम हल्का से ग्रीस लगा दिए। ठीक है, अब हम इस कैप को डाल देंगे, बैंडिस के ऊपर में अच्छी तरीके से लगा देंगे। ऐसा लगाएंगे कि फिटिंग करते वक्त ये गिरे ना, नहीं तो फिर से आपको खोल के लगाना पड़ेगा। कभी कभी ऐसा होता है ना कि कवर लगाते तो ये गिर जाता है। चलिए अब हम कवर को टाइट कर लेते हैं, सारे टी बोल्ट को टाइट कर लेंगे। जितना भी टी बोल्ट हम खोलें सारे टी बोल्ट को टाइट कर लेंगे। देख रहे हैं सारे टी बोल्ट, बस सारे सब सेम साइज़ का होता है, सिर्फ एक ही बड़ा होता है ऊपर की तरफ, जहाँ मैं हाथ रखा हूँ वहाँ पर सिर्फ बड़ा होता है, बाकी सब सेम साइज़ का होता है। चलिए हम सभी को टी रेंज से टाइट कर लेते हैं, टी पाना से इसे टाइट कर लेते हैं। सभी को टाइट कर लेंगे। ऐसा स्प्लेंडर वगैरह में भी होता है। स्प्लेंडर वगैरह में क्या होता है ना कि हम जब स्टार्ट करते हैं और जब बंद करते हैं उस टाइम ये आवाज़ करती है। तो इसका जो बैंडिश होता है ना, ये सिर्फ स्टार्ट में रन करता है, तो सिर्फ ये स्टार्ट में आवाज़ करती है और बंद में आवाज़ नहीं करता, क्योंकि बंद में बैंडिश का कोई रोल ही नहीं होता। बंद में वो अपनी जगह पर रहता है। जब स्टार्ट होता है ना तो सेल्फ बैंडिश को घुमाता है और बैंडिश फेस ड्राइव को घुमाती है, फेस ड्राइव इंजन को घुमाता है। ऐसे गाड़ी स्टार्ट होती है। तो ये सूख गया था इसलिए आवाज़ कर रहा था। बस ज़्यादा देर नहीं, 10 से 15 मिनट का काम है। आप 10-15 मिनट में अगर आपके पास टूल्स है तो आप खुद भी कर सकते हो, अगर टूल्स नहीं है तो मैकेनिक के पास जाना होगा, है ना। थोड़ा बहुत जानकारी अगर आप गाड़ी रखे हुए हैं तो थोड़ा बहुत आपको गाड़ी के बारे में जानकारी होनी चाहिए, नहीं तो आप मोटा कहीं भी काटे जाओगे, ज़्यादा बिल बना दिए जाएंगे, है ना। चलिए हम इसको टाइट कर लेते हैं ऐसे। इसके लिए हमें कवर खोलना पड़ेगा, लेकिन बिना कवर खोले हुए हम कर रहे हैं, तो कोई परेशानी नहीं होगी, आराम से हो जाएगा। चलिए ये टाइट हो गया हमारा, और बाकी सारा चीज़ टाइट हो गया। यहाँ का स्क्रू लगा देते हैं, फिनिश ही कर देते हैं, साइड पैनल का स्क्रू लगा देते हैं, सारा चीज़ फिनिश कर देंगे तो ज़्यादा बेहतर है ना। चलिए टाइट हो गया। कवर बैठा होने था, तो ये हो गई कंप्लीट हमारी। अब हम आपको इसको स्टार्ट कर देते हैं, है ना। इसको स्टार्ट करते हैं गाड़ी को, चाबी ऑन करते हैं और स्टार्ट करते हैं। है ना, साउंड नहीं किया, पहले कितना ज़्यादा साउंड कर रहा था। गाड़ी स्टार्ट हो गई, फिर से मैं आपको बंद करके दिखाता हूँ। देख रहे हैं, साउंड नहीं किया, पहले बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था, साउंड बंद हो गया। बस हल्का सा ग्रीस लगाकर स्टार्ट किए और कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। हो गया कंप्लीट। तो दोस्तों साउंड, कोई भी साउंड नहीं है। तो दोस्तों ऐसा होता है कि कोई भी पार्ट में इसका अगर कभी ग्रीसिंग वगैरह कराओ ना, तो इसका क्लच कवर खोलकर इसे क्लीन जरूर करवा लो और बैंडेज वगैरह में ग्रीस वगैरह डलवा लो। किक का जो इंजन होता है, किक का रिचित होता है, उसमें भी ग्रीस वगैरह डलवा लो, ज़्यादा बेहतर लगेगा। नहीं तो शॉर्टकट में सर्विस वगैरह कराओगे तो ऐसा ही होगा। मुझे नहीं लगता कि ये बहुत दिन से खुला हुआ था, पूरा डस्ट वगैरह भरा हुआ था इसका बैंडिश वगैरह में, तो पूरा सूख गया था। ये सूख गया था, इस कारण आवाज़ कर रहा था। अब ये ग्रीस हमने ग्रीस कर दिया तो ये आवाज़ बंद हो गया। ये हो गई कंप्लीट। कितना जाएगा कार? तो छोटी छोटी बातों को अगर हम ध्यान देंगे तो हमारा बड़ा नुकसान नहीं होगा, है ना। देख रहे हैं फिर से बस सिर्फ पुश कर देना, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो छोटी छोटी बातों को ध्यान रखना है, बड़ा नुकसान नहीं कराना गाड़ी में। तो ये हमारा ये गाड़ी कंप्लीट हो गया, चला जाएगा थोड़ी देर में। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अपने अगली वीडियो में कुछ ऐसे ही बाइक और स्कूटी से रिलेटेड जानकारी के साथ। तब तक के लिए
हमें आज्ञा दीजिए। नमस्ते, धन्यवाद, जय हिंद। तो बोलता सुअर आणि